ये भारत नहीं है ये पश्चिम बंगाल है पश्चिम बंगाल यहाँ पे दो कॉन्स्टिट्यूशन चलता है एक हिंदुओं का और दूसरा ये मुसलमानों का मेरे भाई। भारत का मुसलमान तो कन्वर्ट है पहले तो सब हिंदू ही थे ना हमारा डीएनए एक है नो मिस्टर गांधी हिंदू मुस्लिम एक नहीं है अब वेदों को मानते हैं हम कुरान को मानते हैं आप लाखों भगवान को मानते हैं नमस्कार আমি অলক বিশ্বাস আপনারা দেখছেন সত্যের সন্ধান আগস্ট কলকাতায় ছিল পরিচালক বিবেক অগ্নিওwidetilde ছবি দা বেঙ্গল ফাইলসের টেলার লঞ্চ কিন্তু যে সিনেমা হলে এই টেলার লঞ্চের ব্যবস্থা করা হয় সেই মাল্টিপ্লেক্স কর্তৃপক্ষ শেষ মুহূর্তে ডেকে বসে এ বিষয়ে ট্রেলার লঞ্চের আগে একটি ভিডিও সোশ্যাল মিডিয়ায় পোস্ট করে খুব বিবেক ভিডিওতে তিনি জানান যে বাংলাকে নিয়ে তৈরি এই সিনেমার নেবার পরিকল্পনা করা হয়। কিন্তু সব অনুমতি থাকার শর্তেও শেষ মুহূর্তে মাল্টিপেল কমপ্লেক্স জানিয়ে দেয় সেখানে ট্রেলার লঞ্চ করা যাবে না পরিচালক জানায় ভারতে কি দুটো সংবিধান চলে একটি ভারতের একটি বাংলার দ্য বেঙ্গল ফাইলসের এর টেলার আগেই करें विवेक अग्निहोत्री चाहे कुछ भी हो जाए द ट्रेलर हम कोलकाता में लॉन्च करेंगे क्योंकि डायरेक्ट एक्शन डे पर बेस्ड है और कल 16 अगस्त है और इससे ज्यादा उपयुक्त कोई और जगह हो नहीं सकती है लेकिन मैं जैसे ही यहाँ पहुंचा मुझे एक बुरी खबर सुनने को मिली और खबर यह है कि हमारा जो ट्रेलर है ये लॉन्च होने वाला था जैसे हर कोई ट्रेलर लॉन्च होता है एक सिनेमा हॉल में और ये भारत की एक नामचीन बहुत बड़ी आ, सिनेमा हॉल चेन है और हमारे पास सारी परमिशंस थी सारा राइटिंग में कॉरेस्पॉन्डेंस था इसीलिए तो हमारी सारी टीम यहाँ कोलकाता आई लेकिन यहाँ पहुँचते ही साथ मुझे अभी अभी पता चला है कि उस कार्यक्रम को रद्द कर दिया गया है और वो इसलिए कैंसिल किया गया है उसकी एक्सक्यूज़ ये दी गई है जो कि राइटिंग में नहीं अनऑफिशियली दी जा रही है कि उनके ऊपर बहुत सारा पॉलिटिकल प्रेशर है और वो किसी भी तरह का पॉलिटिकल टर्मोइल नहीं चाहते हैं और चूंकि वो यहाँ पे सरवाइव कर सकें इसलिए उनके लिए सही नहीं होगा मैं उनकी मजबूरी समझता हूँ कोई भी बिज़नेस हाउस क्यों ऐसा काम करेगा जिसके कारण उसको पॉलिटिकली आगे चल के बहुत मुसीबत हो लेकिन सवाल ये नहीं है सवाल ये है कि कौन है वो लोग कौन सा है वो पॉलिटिकल प्रेशर कौन सी है वो पॉलिटिकल पार्टी जो हमारी आवाज को सप्रेस करना चाहती है और क्यों करना चाहती है जो फिल्म अभी किसी ने देखी नहीं है जिस फिल्म को सेंसर का सर्टिफिकेट मिल चुका है उस फिल्म को लोग कैंसिल क्यों करना चाहते हैं तभी द बंगाल फाइल से टेलर लॉन्च ना होलो की छिपा रखा संभव अब सोशल मीडिया जुग प्रत्येक सोशल मीडिया YouTube Facebook Instagram টেলিগ্রাম সমস্ত কিছুতেই দা বেঙ্গল ফাইলসের টেলার ঘোরাঘুরি করছে আপনাদের সামনে তুলে ধরবো দা বেঙ্গল ফাইলসের টেলার্স আপনারা দেখতে থাকুন আমি তো দেখেছি অপেক্ষায় আছি পুরো ভিডিওটা দেখার জন্য। ভারত কনভার্ট সব না एक नहीं है अब वेदों को मानते हैं हम कुरान को मानते हैं आप लाखों भगवान को मानते हैं हम सिर्फ अल्लाह को मानते हैं भारत तो है। हिंदुओं का राष्ट्र है और इस युद्ध में हिंदू हार रहे जीत कौन रहा है जिन्ना क्योंकि हम सब नशे में चूर है, हैं और नशे का नाम है गांधी की अहिंसा যদিও পরেও কলকাতার কোনো একটি পাস্তারা হোটেলে বেঙ্গল ফাইলসের টেলার লঞ্চ করার ব্যবস্থা করা হয় সেই অনুষ্ঠানে উপস্থিত ছিলেন সিনেমার পরিচালক সহ সিনেমার অভিনেতা চলার কিছুটা পর লঞ্চ করতেই বাধা দেওয়া হয় অভিনেত্রীরা অভিযোগ করছেন বিবেক অগ্নিহত্রী অনুষ্ঠান বন্ধ হওয়া নিয়ে বিবেক অগ্নিহত্রী আরো বলছেন রাজনৈতিক বাধার কারণেই ট্রেলার লঞ্চ করা যায়নি পরে যখন পাস্তারা হোটেলে ট্রেলার লঞ্চের প্রস্তুতি করা হয় কিছুক্ষণ টেলার লঞ্চের পরেই মাসপতে সেটা বন্ধ করে দেওয়া হয় এবং বন্ধ করে দেয় কলকাতা পুলিশ যার ফলে কলকাতায় দা বেঙ্গলস ফাইলে টেলার লঞ্চ আনুষ্ঠানিকভাবে করা যায়নি যদিও সোশ্যাল মিডিয়ায় টেলার গুলাগুটি করছে কি বলছেন বিবেক শুনুন আপনি সব ইন্টেলিজেন্ট लोग आप मुझे खुद बताइए बिना পারমিশন কে এত বড় সেটআপ लग सकता था क्या वही आदमी जो अभी आके काट रहा है लास्ट মিনিট पे व्हाई डिड ही वेट फॉर द लास्ट সেকেন্ড सुबह से उन्हीं की तो परमिशन से सब चल रहा है ऑल परमिशन हैव बी टेकन दे हैव गॉट एवरीथिंग डू यू थिंक अ फाइव स्टार होटल लाइक आई टी सी विल एवर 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 अलाउ एनी थिंग इफ एवरीथिंग इज नॉट इन प्लेस दिस इज अ रेडिकुलस थिंग इट्स अ लाई टोटल झूठ बोला जा रहा है सुबह से इतनी पुलिस क्यों आई हुई है यहां पर स कैन वी रेस्ट्रिक्ट द क्वेश्चन टू द फिल्म विच इज द बेंगोल फाइल लाइक आई रियली वॉन्टेड टू अप्रोच विवेक सर एंड आई वॉन्ट टू आस्क हिम दैट वाई डिड यू चूज दिन कम्यूनियल वायलेंस एज योर फाइनल जर्नी इसलिए जैसा आपने ट्रेलर में देखा कि जिन कारणों से भारत का पार्टीशन हुआ था जिस पॉलिटिक्स के कारण भारत का पार्टीशन हुआ था वो पॉलिटिक्स ऐसा मेरी थ्योरी है आज 78 एट ईयर्स लेटर बंगाल में वही पॉलिटिक्स चल रही है और आपने खुद अपनी मैंने प्रूव ही कर दिया अपनी आंखों से आपने देखा कि यहां पे क्या हो रहा है लोगों की आवाजों को दबाने की कोशिश की जा रही है हिंदू जैनो साइड पर बनी ये सबसे बोल्ड फिल्म है और सबसे ऑनेस्ट फिल्म है जहां जहां अमेरिका में बारह शहरों में बंगालियों ने देखा है आखिर में सिर्फ जय मां काली और वंदे भारत के नारों से थिएटर्स गूंज उठे हर बंगाली ने निकल के बोला है कि इससे बड़ी सर्विस कोई नहीं कर सकता बंगाल के गौरव के लिए बंगाल की ग्लोरी के लिए लेकिन इसको दबाया जा रहा है जस्ट टू अपीज सर्टेन ग्रुप्स आपने अपनी आंखों के साथ देखा किस तरह चलते हुए प्रोग्राम को आके उन्हें रोका और किसी ने मुझसे पूछा परमिशन को मालिका जी आपने परमिशन की बात की अगर परमिशन है तो तार क्यों काट दिए गए अभी आके यहां पे केबल्स काट दिए गए हैं দ্য বেঙ্গল ফাইলস সত্যের উপরে আধারিত একটি কাহিনী যা এতদিন ধরে চাপা ছিল বিবেক অগ্নিহোত্রীর সাহসিকতার কারণে দ্য বেঙ্গল ফাইলস সিনেমাটি মুক্তি পেতে চলেছে সিনেমা ঘরে আমি তো ট্রেলার দেখেছি অপেক্ষায় আছি পুরো ফিল্মটা দেখার আপনারা দেখলেন সত্যের সন্ধান আমি অলোক বিশ্বাস সর্বদাই আপনাদের সাথে